नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज का इस छोटी सी वीडियो में। अभी देखिए दोस्तों, ये टाइल देखिए कैसे आवाज़ कर रहा है। ये सही बैठा है। इसका आवाज़ देखिए, इसका आवाज़ देखिए। ये बड़ा टाइल है दोस्तों, इसलिए ये बिठाने के टाइम थोड़ा गड़बड़ी हो गई है। यहाँ पे सब ठीक बैठा है और सारा फ्लोरिंग भी ठीक हुआ है, लेकिन सिर्फ ये देखिए ठीक हुआ सब, लेकिन ये जगह सिर्फ इतना पोर्शन सिर्फ ये आवाज़ कर रहा है। इसलिए मैंने ये टाइल को चेंज नहीं किया, सिर्फ इसको रिपेयरिंग कर दिया जाएगा। नया या पुराना टाइल को कैसे रिपेयरिंग करते हैं बिना निकाले, आज हम आपको वही दिखाएंगे। ये रात का वीडियो है दोस्तों। ये देखिए कैसे आवाज़ कर रहा है। इसको ड्रिल मशीन से होल किया जाएगा, थोड़ा छोटा सा होल किया जाएगा। उसके बाद इसको इसमें वाइट सीमेंट को डाला जाएगा। देखिए अभी मिस्त्री आते होंगे, इसको रिपेयरिंग करेंगे। रिपेयरिंग वक्त का वीडियो मैं आपको आज दिखाऊंगा, ठीक है दोस्तों। बिना टाइल निकाले कैसे हम रिपेयरिंग कर सकते हैं टाइल को। तो फ्रेंड्स, आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। बने रहे वीडियो में दोस्तों। ये तो इसमें दोस्तों, ये हाई ग्लॉस विट्रिफाइड टाइल है, इसलिए ये ड्रिल मशीन स्लिप कर जाता है थोड़ा। इसलिए हम कांटे की मदद से थोड़ा इसको रफ करेंगे, उसके बाद ड्रिल मशीन को चलाएंगे। दोस्तों, अभी मिस्त्री वाइट सीमेंट को मिला रहे हैं और अभी डॉक्टर फिक्सिट को थोड़ा हम डालेंगे यहाँ पे। वाइट सीमेंट के साथ मिला के इसको अंदर में डालेंगे। दोस्तों, वाइट सीमेंट थोड़ा शॉर्ट हो गया था, इसलिए हमने नॉर्मल सीमेंट जो यूज़ करते हैं हम वो थोड़ा डाले हैं। ये नॉर्मल सीमेंट, वाइट सीमेंट और हमारा डॉक्टर फिक्सिट डाल के इसका पेस्ट बनाया गया है। और होल के चारों ओर हम सीमेंट का एक लेयर डालेंगे, क्योंकि इसका पानी इधर उधर ना जाए। देखिए कैसे अंदर जा रहा है दोस्तों घोल। हम धीरे धीरे यहाँ पे डालेंगे और उसके बाद टाइल को हल्का सा ठोकेंगे बाद में।
देखिए दोस्तों, अच्छे तरह से इसे सीमेंट अंदर से अंदर तक डाल दिया गया है और इसको अभी नहीं फिल करेंगे, कल सुबह इसको चेक करेंगे। अगर कुछ आवाज़ आएगा फिर से इस छेद की मदद से फिर से डालेंगे गोला, उसके बाद इसको फिलअप कर देंगे। देखिए दोस्तों, कल रात इसको होल करके डाला गया था घोला पानी और अभी देखिए ये टाइट हो गया है, आवाज़ नहीं आ रहा है। कल जितना आवाज़ आ रहा था आज कुछ नहीं, ये अच्छी तरह से बैठ गया है। सिर्फ ये छोटा सा होल करके बैठा, मतलब ये सिर्फ ये छोटा सा होल करके ये रिपेयरिंग हो गया। दोस्तों, इस छोटा होल को हम इसलिए नहीं फिलअप करते कल रात, क्योंकि आज चेक करना था। आज चेक कर लिए हमने, ये नहीं आवाज़ कर रहा है। और थोड़ा पानी डाल देंगे। देखिए थोड़ा दोस्तों, ये पानी डाला गया है। थोड़ा पानी डालने के बाद कुछ देर के लिए इसको छोड़ेंगे, उसके बाद इस गड्ढे को हम फिल कर देंगे। ठीक है दोस्तों, ये मेकअप हो जाएगा, या पता नहीं चलेगा। देखिए आपको इस गड्ढे को आपको दूर से हम दिखाते हैं। ठीक है दोस्तों, देखिए दूर से भी आपको पता नहीं चलेगा ये होल को। ये थोड़ा छोटा सा हुआ है, इसको फिल कर देंगे, कलर थोड़ा लगा देंगे तो ये पता ही नहीं चलेगा। ठीक है, पास से आपको दिखाता हूँ। इतना छोटा सा होल किया गया है इसको। देखिए पानी ज़्यादा अंदर तक है थोड़ा सा। देखिए तो फ्रेंड्स, आपको आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।